हाय गाइस, कढ़ाई पनीर बनाने के लिए 1 चम्मच धनिया, जीरा, सौंफ, लौंग, इलायची, तेजपत्ता, लाल मिर्च हल्का भून के सूखा दरदरा पीस लें। फिर रिफाइन में प्याज और टमाटर हल्का भूनकर उसे पीस लें। हल्का ऑयल डालकर शिमला मिर्च, प्याज, पनीर हल्का भून के निकाल लें। अब पैन में रिफाइन डालकर पिसा हुआ गीला मसाला डालें। तेल छूटने तक हल्का भूंजें। अब सूखा हुआ पिसा मसाला डालें। हल्का हल्दी, 1 चम्मच चीनी और हल्का नमक भी डाल के भूंजें। भुना हुआ पनीर, शिमला मिर्च सब हल्का पानी डाल के 5 मिनट पका लें।